हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं मधु और आपका स्वागत है मधु किचन में। फ्रेंड, जैसे कि आपको पता है कि सर्दी का मौसम आ चुका है। सर्दी के मौसम में तो सर्दी जुकाम और खांसी तो आम बात हो गया है फ्रेंड्स। तो उसके लिए मैं बहुत ही अच्छा रेसिपी आपके साथ शेयर करूंगी। ये तुलसी की चाय का रेसिपी है फ्रेंड्स। अगर आप सुबह सुबह दूध की जगह तुलसी की चाय पियेंगे तो इससे बहुत फ़ायदे होंगे। तो चलिए फटाफट हम बनाते हैं। तो एक पैन में एक बड़े गिलास पानी को ऐड करेंगे फ्रेंड्स। अब हम क्या करेंगे, अब 15 से 20 तुलसी के पत्ते डालेंगे इसमें। इसको मैं अच्छे से वॉश कर ली थी और इसको डालेंगे और हाई फ्लेम पर, गैस के फ्लेम हाई करके इसको हम पकाएंगे, वो भी ढक कर पकाएंगे फ्रेंड्स। तब खोल के देख लेंगे फ्रेंड्स। ये देखिए इसका कलर कैसा चेंज भी हो गया और पानी का क्वांटिटी थोड़ा कम भी हो गया है। तो ऐसे ही हमें और भी पका लेना है फ्रेंड्स। अब हम क्या करेंगे, अब हम हाफ टी स्पून चाय के पत्ती को डालेंगे और इसको अच्छे से पका लेंगे। आप चाहे तो इसमें गुड़ भी डाल सकते हो फ्रेंड्स। मैं इसमें गुड़ नहीं डालूँगी। जब ये चाय रेडी हो जाएगा तब मैं इसमें हनी को डालेंगे। अगर हम तुलसी के चाय पीते हैं तो फ्रेंड इनके बहुत फ़ायदे हैं। इसमें हमें इम्यूनिटी स्ट्रांग होता है फ्रेंड्स और हमें बहुत सारी बीमारी से भी छुटकारा मिलता है। तो आप ये चाय को ज़रूर ट्राई कीजिएगा फ्रेंड्स। बहुत ही अच्छा है और जल्दी खांसी सर्दी जुकाम भी ठीक हो जाता है फटाफट से। तो आप ज़रूर ट्राई कीजिएगा। ये देखिए फ्रेंड्स, हमारा चाय ऑलमोस्ट रेडी हो गया है। ये देखिए, अब हम क्या करेंगे फ्रेंड्स, अब इसको निकाल लेंगे चाय को। अब हम चाय को छान लेंगे फ्रेंड्स। ये देखिए, अब चाय को छान लेंगे और इसमें एक बड़ी चम्मच हनी को डालेंगे और अच्छे से मिक्स कर लेंगे। आपको जूम करके दिखाते हैं, इसका कलर भी कितना अच्छा आया है। तो देखिए फ्रेंड्स, हमारा तुलसी का चाय रेडी है। आप भी जाइए फटाफट बनाइए और आपको कैसा लगा है ज़रूर कमेंट करके बताइएगा।